हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू एके ऑनलाइन पॉइंट। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि रोहतास डिस्ट्रिक्ट का जो है हिंदी और इंग्लिश का टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट आ चुका है। हाँ दोस्तों, जो आपने 31 अक्टूबर को एग्ज़ाम दिया था रोहतास डिस्ट्रिक्ट में, तो 31 अक्टूबर का रिजल्ट आ चुका है। तो आपको कैसे चेक करना है 31 अक्टूबर का रिजल्ट? सबसे पहले आप क्या करेंगे, रोहतास डिस्ट्रिक्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे। इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया जाएगा। वेबसाइट ओपन करेंगे तो सीधा इस तरह का फेस दिखेगा। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है जहाँ पर दिया रहता है न्यूज एंड अपडेट्स। जैसे देख पा रहे हैं, आपकी जो पुरानी लिंक है जहाँ पर सभी रिजल्ट आए, वहाँ पर भी यही 31 तारीख को रिजल्ट आ चुका है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर 31 तारीख का रिजल्ट दे दिया गया है। सभी रिजल्ट एक ही लिंक में प्रोवाइड किया जा रहा है, जैसे कि आप जान रहे हैं। तो आपको इसको क्लिक कर देंगे, फिर से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। नया पेज ओपन होने के बाद हम आपको बताते हैं क्या करना है। जब नया पेज ओपन हो जाएगा तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं पीडीएफ दिया गया है, पीडीएफ की लिंक। तो आप यहाँ देख पा रहे हैं 31 तारीख का रिजल्ट है। आपको इस पीडीएफ को फिर से क्लिक करके डाउनलोड करने लेना है। तो दोस्तों, बहुत प्रॉब्लम हो रही है आप लोगों को रिजल्ट चेक करने में, हमें मालूम है दोस्तों, क्योंकि एक ही लिंक में सभी पीडीएफ दिए जा रहे हैं। हम पहले से डाउनलोड कर रखे हैं। तो चलिए दिखाते हैं। तो जैसे आप देख पा रहे हैं, आपको चेक करना है कैसे। यहाँ पर सर्च बॉक्स में आपको जाना है, क्लिक करना और फाइंड में अपना नेम डालना है। फिर भी अगर यहाँ से आप नहीं सर्च कर पा रहे हैं, आपका नेम नहीं शो करना है, तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, आपको पूरा पीडीएफ चेक करना पड़ेगा और डायरेक्ट आपको नीचे आना पड़ेगा। तो ये टोटल 1178 पेज का पीडीएफ है दोस्तों। तो आप कैसे नीचे आएंगे, देख पा रहे हैं यहाँ पर राइट साइड में आप देखेंगे ब्लू कलर का एक स्क्रॉल दिख रहा है। ब्लू कलर का यहाँ नीला नीला राइट साइड में कॉर्नर में देखेंगे दोस्तों जो देख रहा है। तो आपको यहीं पर सीधा इसको पकड़ना है और ऐसे नीचे स्क्रॉल करते जाना है, जैसे कि हम कर रहे हैं। नीचे स्क्रॉल करते जाना है दोस्तों, तो आप सीधा पहुंच जाएंगे। यहाँ पर देख पा रहे हैं सीधा आप नीचे वाले पेज पे आ गए हैं। तो आप नीचे पेज से धीरे धीरे ऊपर जाएंगे तो शायद आपको जल्दी हो जाएगा, आपका रिजल्ट मिल जाएगा दोस्तों। आपको अपना आईडी नंबर मिलाना है एक एक करके दोस्तों। तो ये हम थोड़ा आपको ये एक इजी सोल्यूशन बताया है। कुछ लोगों को मालूम होगा, कुछ लोगों को नहीं मालूम होगा, तो आप इससे चेक कर सकते हैं इजीली। तो धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही कार्यपालक सहायक के किसी नेक्स्ट जानकारी के साथ।